करते हैं। सबसे पहले हम पूड़ियों को फोड़ के इसमें छेद कर लेते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं कि मैंने घर पे पूड़ियाँ बनाई हैं, ये कितनी क्रिस्पी है। अब हम पूड़ियों के अंदर आलू डालेंगे। मैंने यहाँ पर लगभग आधा चम्मच आलू पूड़ियों के अंदर डाला है। सारी पूड़ियों के अंदर आधा आधा चम्मच आलू डाला है। अब सारी पूड़ियों में हम एक एक चम्मच दही डालेंगे।